अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि हम अचानक से तेज तेज क्यों छींकने लगते हैं? क्या ये दूसरों को तंग करने के लिए है? बिल्कुल नहीं। दरअसल जब आपकी नाक में कोई धूल, जरासीम, मिट्टी आते हैं तो दिमाग फौरन एक सिग्नल भेजता है कि इन गैर जरूरी चीज़ों को बाहर निकालो। यूँ आपका जिस्म खुदकार तरीके से एक सुपर पावर छींक का इस्तेमाल करता है ताकि आपका जिस्म और नाक महफूज रहे। तो छींक आना दरअसल आपका निंजा मोड ऑन हो जाना है जो आपको जरासीम से बचा रहा है। बार जब छींक आए तो निंजा पोज जरूर बनाएं और फन विद नॉलेज ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।